नमस्कार, हलचल में आपका स्वागत है। सबसे पहले नज़र डालते हैं अपने शहर और आसपास की हलचल पर। अमृतसर के वीरका बाईपास के नज़दीक पुलिस और लुटेरे के बीच हुआ एनकाउंटर, गोली लगने से लुटेरा हुआ गंभीर घायल। अमृतसर के वीरका इलाके में एक प्रवासी नौजवान ने की आत्महत्या, पुलिस जांच में जुटी। जालंधर कमिश्नरेट पुलिस ने यातायात उल्लंघन और ई वोटिंग के खिलाफ चलाया विशेष अभियान, किए 37 चालान। और अब हलचल विस्तार से। अमृतसर के वीरका बाईपास पर पुलिस और लुटेरे के बीच एनकाउंटर का मामला सामने आया है। प्राप्त जानकारी के अनुसार एक लुटेरा पुलिस को चकमा देकर भाग रहा था और आरोपी पुलिस की राइफल को छीनकर गोली चलाने लगा था, लेकिन मौके पर एएसआई जसकरण सिंह ने जवाबी फायरिंग की जो कि आरोपी के पैर में लगी, जिस कारण आरोपी सूरज मंडी गंभीर रूप से घायल हो गया। इस संबंध में जानकारी देते हुए पुलिस कमिश्नर गुरप्रीत सिंह भुल्डर ने बताया कि आरोपी द्वारा विदेशी सैलानियों से लूट की वारदात को अंजाम दिया गया था और आरोपी ने विदेशी करेंसी भारतीय करेंसी के साथ ज़रूरी दस्तावेज वीरका बाईपास के नज़दीक छुपाए थे, जिसे लेकर पुलिस द्वारा पैसे और दस्तावेजों की रिकवरी के लिए वहां गई थी और स्थिति का जायज़ा ले रहे थे। इस दौरान ये घटना घटी। तो वहीं उन्होंने बताया कि आरोपी पर पहले भी मुकदमे दर्ज है, फिलहाल पुलिस द्वारा आरोपी से पूछताछ की जा रही है। अमृतसर से हलचल के लिए सुनील फोसला की रिपोर्ट। ਸਾਡੇ ਸਿਵਲ ਲਾਈਨ ਪੁਲਿਸ ਸਟੇਸ਼ਨ ਅਤੇ ਮਜੀਠਾ ਰੋਡ ਪੁਲਿਸ ਸਟੇਸ਼ਨ 'ਚ ਈ ਰਿਕਸ਼ਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੀਮੇਲ ਵਿਕਟਿਮਸ ਤੋਂ ਪਰਸ ਖੋਏ ਗਏ ਸੀਗੇ। ਜਿਹੜਾ ਸਿਵਲ ਲਾਈਨ ਦਾ ਕੇਸ ਸੀ ਉਹ ਭੰਡਾਰੀ ਪੁਲ ਚੱਲ ਰਹੇ ਸੀ ਹਾਲ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵੱਲੋਂ, ਉੱਥੇ ਪਰਸ ਸਨੈਚਿੰਗ ਹੋਈ। ਉਹ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੀ ਫੈਮਿਲੀ ਸੀ, ਮਦਰ ਐਂਡ ਡਾਟਰ। ਅਤੇ ਦੂਸਰਾ ਜਿਹੜਾ ਮਜੀਠਾ ਰੋਡ ਦਾ ਕੇਸ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੋਰੀਸ਼ਸ ਦੇ ਫੀਮੇਲ ਵਿਕਟਿਮ ਸੀਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਰਸ ਖੋਇਆ ਗਿਆ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਾਸਪੋਰਟ ਔਰ ਕੁਛ ਆਈ ਡੀ ਕਾਰਡਸ, ਫੋਨ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਫੋਰਨ ਕਰੰਸੀ ਅਤੇ ਇੰਡੀਅਨ ਕਰੰਸੀ ਸੀ ਅਤੇ ਹੋਰ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਸੀਗੇ। ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਸਿਵਲ ਲਾਈਨ ਦੀ ਵਾਰਦਾਤ, ਉਹ ਇੱਕੋ ਸਿੰਗਲ ਸਨੈਚਰ ਸੀਗਾ ਔਰ ਜਦੋਂ ਰਜਿਸਟ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡਾਟਰ 'ਤੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਸੱਟ ਵੀ ਲੱਗੀ ਸੀ। ਐਕਟਿੰਗ ਸਵਿਫਟਲੀ ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀਤੀ ਸਾਡੇ ਏ ਸੀ ਪੀ ਮਨਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੀ ਸੁਪਰਵਿਜ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਾਡੇ ਐੱਸ ਐੱਚ ਓ ਸਿਵਲ ਲਾਈਨ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਰਣਜੀਤ, ਐੱਸ ਐੱਚ ਓ ਮਜੀਠਾ ਰੋਡ ਅਤੇ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਮੋਲਕਦੀਪ ਦੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਔਰ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਕੇਸ ਦੋਨੋਂ ਟਰੇਸ ਕੀਤੇ। ਬੜਾ ਹਾਰਡਨ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਹੈ, ਸੂਰਜ ਇਲੀਅਸ ਮਾਂਡੀ, ਪਿੰਡੀ ਸਾਹਿਬਾਂ, ਤਹਿਸੀਲ ਅਜਨਾਲਾ, ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਰੂਰਲ ਦਾ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ। ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਦੋ ਮੁਕੱਦਮੇ ਦਰਜ ਹੈ ਇਹਦੇ 'ਤੇ। ਇਹ ਕਾਫੀ ਨੋਟੋਰੀਅਸ ਕਰੈਕਟਰ ਹੈ। ਇਹਨੂੰ ਫੜ ਕੇ ਜਦੋਂ ਇਹਦੀ ਪੁੱਛਗਿੱਛ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਦਾਮਦਗੀ ਵਾਸਤੇ ਇੱਧਰ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਸੀ ਸਦਰ ਦੇ ਏਰੀਏ 'ਚ, ਇਹਨੇ ਇੱਕ ਸਾਡੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਅਸੋਲਟ ਖੋਹ ਕੇ ਖੋਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਆਈ ਓ ਜਸਕਰਨ ਸਿੰਘ ਹੈ ਇਸ ਕੇਸ ਦਾ, ਸਿਵਲ ਲਾਈਨ ਦਾ ਏ ਐੱਸ ਆਈ, ਉਹਨੇ ਬੜੀ ਮੁਸਤੈਦੀ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਸਰਵਿਸ ਰਿਵਾਲਵਰ ਨਾਲ ਇਹਨੂੰ ਨਿਊਟਰਲਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਔਰ ਜਦੋਂ ਗੋਲੀ ਨੀਚੇ ਚੱਲੀ ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਪੈਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗੀ। ਸੋ ਇਹਦੇ 'ਚ ਸਾਰੀਆਂ ਬਰਾਮਦਗੀਆਂ ਟੋਟਲ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਚੁੱਕੀਆਂ ਔਰ ਦੋਨੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿਕਟਿਮਸ ਨੇ ਇੰਗਲੈਂਡ ਅਤੇ ਮੋਰੀਸ਼ਸ ਵਾਲੇ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਟੱਚ ਆ, ਸਾਰਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਮਾਨ ਅਸੀਂ ਮੋੜਾਂਗੇ ਔਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਮਜੀਠਾ ਰੋਡ ਦੀ ਵਾਰਦਾਤ 'ਚ ਗੁਰਕੀਰਤ ਨਾਮ ਦਾ ਲੜਕਾ ਫਿਕਰ ਹੋਇਆ, ਉਹ ਵੀ ਜਲਦੀ ਹੁਣ ਫੜਿਆ ਜਾਏਗਾ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਕੇ ਵੇਰਕਾ ਇਲਾਕੇ ਮੇ ਇੱਕ ਪ੍ਰਵਾਸੀ ਨੌਜਵਾਨ ਦੁਆਰਾ ਆਤਮ ਹੱਤਿਆ ਕਰਨੇ ਕਾ ਮਾਮਲਾ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਹੈ। ਪ੍ਰਾਪਤ ਜਾਣਕਾਰੀ ਕੇ ਅਨੁਸਾਰ ਉਕਤ ਨੌਜਵਾਨ ਕੀ ਉਮਰ 20 ਵਰਸ਼ ਕੇ ਕਰੀਬ ਬਤਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿਸਕੀ ਪਹਿਚਾਣ ਆਕਾਸ਼ ਕੇ ਰੂਪ ਮੇ ਹੋਈ ਹੈ। ਇਸ ਸੰਬੰਧ ਮੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇਤੇ ਹੋਏ ਇਲਾਕਾ ਵਾਸੀਆਂ ਨੇ ਬਤਾਇਆ ਕਿ ਉਹਨੇ ਸੂਚਨਾ ਮਿਲੀ ਸੀ ਕਿ ਆਕਾਸ਼ ਨਾਮਕ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਕੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਕਮਰਾ ਬੰਦ ਕਰ ਫੰਦਾ ਲਗਾ ਕਰ ਆਤਮ ਹੱਤਿਆ ਕਰ ਲਈ ਹੈ, ਜਿਸਕੇ ਬਾਅਦ ਵੀ ਮੌਕੇ ਪਰ ਪਹੁੰਚੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਤਾਇਆ ਕਿ ਕਮਰਾ ਬੰਦ ਹੈ, ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਰੰਤ ਥਾਣਾ ਵੇਰਕਾ ਕੋ ਪੁਲਿਸ ਕੋ ਸੂਚਿਤ ਕੀਆ। ਤਾਂ ਵਹੀਂ ਮੌਕੇ ਪਰ ਪਹੁੰਚੇ ਪੁਲਿਸ ਜਾਂਚ ਅਧਿਕਾਰੀ ਨੇ ਬਤਾਇਆ ਕਿ ਉਹਨੇ ਇਲਾਕਾ ਵਾਸੀਓ ਨੇ ਸੂਚਨਾ ਦੀ ਥੀ ਕਿ ਵੇਰਕਾ ਇਲਾਕੇ ਮੇਂ ਇੱਕ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਆਤਮ ਹੱਤਿਆ ਕਰ ਲਈ ਹੈ। ਫਿਲਹਾਲ ਉਨਕੀ ਔਰ ਸੇ ਸ਼ਵ ਕੋ ਕਬਜ਼ੇ ਮੇਂ ਲੇਕਰ ਮਾਮਲੇ ਕੀ ਜਾਂਚ ਕੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਪਾਰਿਵਾਰਿਕ ਸਦੱਸਿਓਂ ਕੇ ਬਿਆਨੋਂ ਕੇ ਆਧਾਰ ਪਰ ਬਣਤੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀ ਜਾਏਗੀ। ਫਿਲਹਾਲ ਸ਼ਵ ਕੋ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਹੇਤੂ ਭਿਜਵਾ ਕਰ ਆਗੇ ਕੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸੇ ਹਲਚਲ ਕੇ ਲੀਏ ਸੁਨੀਲ ਖੋਸਰਾ ਕੀ ਰਿਪੋਰਟ। ਮੈਂ ਤੇ ਜੀ
धर्मिंदर शर्मा इतों वार्ड नंबर 20 तो ही हाँ। मैं हमने जी कोई एक डेढ़ बजे के करीब मैं ढाई बजे के करीब कॉल आई है मिश्रा जी की कि अपने वेरके कबेर जी का भतीजा आकाश नाम का जिंद की डैथ हो चुकी उन्हें। मैं क्या किस तरह हुई? कहें जी उन्हें सुसाइड कर लिया। मैं क्या कितने? कहें अपने घर ही उन्हें फांसी ले ली आ, तो उसकी लाश जी लटक रही है पता लगा। मैं इतने आया मेरे होंदे नूं सारा यह खुला सी इलाका सारा तो घर खुला सी। फिर अंदर जाके वेख्या तो सुसाइड किया लमक रही है लाश पंखे दे नाल। ते इन्हां नूं पुछिया एक राहुल नाम का लड़का इन्हां दा कोई रिलेटिव है। इन्हां दी फैमिली सारी जिहड़ी है जी वह पिंड मैरिज ते गई है 18 तरीक की। तो वह फिर कल कॉल बड़ियां आईयां कितें उन्हें राहुल नूं कॉल की है भी तू घर पता कर भी जिहड़ा फोन नहीं चुकन रहा जां काम ते भी नहीं गया की कारण है। ठीक है जी। तो राहुल ने फिर जाके पता किया जदों तो वह वेख्या भी अंदरों दरवाज़ा बंद है तो फोन नहीं चक रहा। फिर उत्तों की मोंटी तोड़ के ना पांच चार जन ने जाके वेख्या तो उसकी लाश जी मिली जिहड़ा पुलिस ने इनफॉर्म किया। तो पुलिस पार्टी साढ़े इत्थे जिहड़ी है कि पहुंची आ ते बड़े वधिया ढंग नाल अपना उन्हें सारिया टीमां बुलाईयां ने जाँच पड़ताल कर रहे हैं। हुण जिहदा पता लगेगा एक कुआरा लड़का आ 20-21 साल की कोई एज है तो की कारण है अजे कोई पता नहीं चल सकया। ये पता चलेगा हम थोड़ी देर से पता लग जाएगा। जो माँ प्यो जे आ रहे हैं उन्होंने कॉल की वह भी सदमे च उत्थे कहते बेहोश हो गए ने। उन्होंने भी एडमिट कराया हम ठीक होंगे तो होंगे फिर इन्हों का पता लगेगा। साढ़े इंचार्ज साहब मैडम उत्थे आए ने नाल उन्होंने साथी जे सारा थाना वेरका पहुँचे हुआ है तो असं भी नाल खड़े जी जो इन्हों की होगी पता करते हैं फिर तुम्हें खबर अगे इंटीमेशन मिली सी इतने किसी लड़के ने अपनी सुसाइड कर लिया तो जिस करके मैं मौके पर पहुंची हाँ। बाकी सारिया टीम आई हैं जांच चल रही है। मैं प्रवासी सी इतने इन्हों की रहायश है जी। तो मैं घर कुछ है नहीं सी। नहीं जी। तुहानू मैं कदों पता लगा कितनी उम्र सी? करीब लगती है 20-21 साल उम्र है तो मैनू 3 बजे पता लगे। शहर में कानून व्यवस्था और सार्वजनिक सुरक्षा सुनिश्चित करने के उद्देश्य से कमिश्नरेट पुलिस जालंधर ने यातायात उल्लंघन और ईव टीचिंग के खिलाफ एक विशेष अभियान चलाया। ये अभियान 22 नवंबर और 25 नवंबर को दोपहर 12 बजे से 3 बजे तक ACP वेस्ट हर्षप्रीत सिंह PPS की देखरेख में संचालित किया गया। अभियान के तहत एमरजेंसी रिस्पांस सिस्टम Zone 2 और फील्ड मीडिया टीम के सहयोग से पुलिस स्टेशन डिवीज़न नंबर 5 के SHO ने बस्ती शेख स्थित बसंत मॉडल को एंड स्कूल और गवर्नमेंट गर्ल्स सीनियर सेकेंडरी स्कूल में विशेष चेकिंग अभियान चलाया। इसी के अंतर्गत कुल 160 वाहनों की जांच की गई जिसमें 37 चालान जारी किए गए। इस अभियान का उद्देश्य महिलाओं लड़कियों और आम जनता के लिए सुरक्षित वातावरण सुनिश्चित करना था। जालंधर से हलचल के लिए कैमरामैन रजनीश शर्मा की रिपोर्ट। मैं प्रिंसिपल सरकारी कन्या सीनियर सेकेंडरी स्कूल बस्ती शेख जालंधर। अज मेरे स्कूल 599 बच्चे पढ़ते हैं स्पेशल लड़कियां ने। अज CP साहब ने नाका लगाया मेरे स्कूल के बाहर तो काफ़ी देर तो बच्चे जड़े लड़के या लड़कियां परेशान करते सी ते आज ते उन्होंने मतलब नत्थ पाई है बच्चों मुंडिया खास करके कुड़िया जड़िया है साड़िया सेफ सुरक्षित जड़िया है घर जा सकती हैं। धन्यवाद। मैं CP साहब का दिलों धन्यवाद करती हाँ जिन्होंने जोड़ा है प्रोजेक्ट जरा चुकया। मानयोग कमिश्नर पुलिस जलंधर जी के दिशा निर्देशों से जो अस एक स्पैशल ड्राइव चलाई है अगेंस्ट ट्रैफिक वायोलेशन से ईव टीचिंग के खिलाफ उस दे तहत 5 नंबर के एरिए दे विच एक स्पैशल नाकाबंदी 2 वक्रे दिनां ते की गई सी आउटसाइड स्कूल्स जिस दे तहत असी जो 160 वहीकल्स है उन्हां नूं चैक किया जिहदे विचों 37 जिहड़े चलान्स है उन्हां नूं इशू किया गया जिन्हां विचों 10 ट्रिपल राइडिंग वास्ते 9 विदाउट हैलमेट 3 विदाउट ड्राइविंग लाइसेंस ते 4 मॉडिफाइड सलेंसर जिहड़े हैगे बुलेट दे उन्हां वास्ते इशू कीते। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ 11 ਟੂ ਵੀਲਰਸ ਨੂੰ ਇੰਪਾਊਂਡ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਡਿਊ ਟੂ ਲੈਕ ਆਫ ਇਮਪ੍ਰੋਪਰ ਡਾਕੂਮੈਂਟੇਸ਼ਨ ਤੇ ਅਸੀਂ ਇਸ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹੀ ਅਪੀਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ ਨੂੰ ਕਿ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਰੂਲਸ ਨੂੰ ਫਾਲੋ ਕਰੋ ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਮਤਲਬ ਆਮ ਲੋਕ ਨੂੰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਾ ਕਰੋ ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਵੀ ਵਿਲ ਟੇਕ ਸਟ੍ਰਿਕਟ ਐਕਸ਼ਨ। ਜਲੰਧਰ ਕੇ ਰੈੱਡ ਕ੍ਰਾਸ ਭਵਨ ਵਿੱਚ ਸਤਿਯੁਗ ਦਰਸ਼ਨ ਸੰਗੀਤ ਕਲਾ ਕੇਂਦਰ ਦੁਆਰਾ 17ਵੀਂ ਅੰਤਰ ਜਨਪਦੀ संगीत प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। कार्यक्रम की शुरुआत दीप प्रज्वलन द्वारा की गई जिसमें मुख्य अतिथि के रूप में पूर्व पार्षद
बलराज ठाकुर मौजूद रहे। साथ ही विशिष्ट अतिथि राकेश शर्मा, नीलम कतियाल एवं सतयुग दर्शन संगीत कला केंद्र के प्रधानाचार्य दीपेंद्र कांत व निर्णायक के रूप में डॉक्टर कुलदीप सिंह एवं प्रोफेसर शोभा उपस्थित रहे। इस दौरान कोऑर्डिनेटर सुमित एवं मीना द्वारा सभी तिथियों का स्वागत किया गया। सतयुग दर्शन संगीत कला केंद्र के प्रधानाचार्य दीपेंद्र कांत ने बताया कि ये प्रतियोगिता 11 नवंबर 2024 को अमृतसर से प्रारंभ होकर अन्य शहरों में करवाई जा रही है, जिसका उद्देश्य यही है कि पूरी मानव जाति को आध्यात्मिक क्रांति के साथ जोड़ा जाए। तो वहीं इवेंट इंचार्ज रविंद्र सचदेवा ने बताया कि आज की प्रतियोगिता में लगभग 20 स्कूल के बच्चों ने भाग लिया और 320 से अधिक छात्रों ने अपनी कला का प्रदर्शन किया। इस अवसर पर सतयुग दर्शन संगीत कला केंद्र के सभी सदस्यगण उपस्थित रहे। जालंधर से हलचल के लिए कैमरामैन सुदेश भगत की रिपोर्ट। Thank you.
श्रीकाल जलंधर के सभी जितने भी श्रोतागण इस कार्यक्रम को सुन रहे हैं, आप सभी के अंतर आत्मा को प्रणाम करता हूँ, नमस्कार करता हूँ। जैसी तरह जैसा कि आज जलंधर शहर में ये 17वीं अंतर जनपदीय सांगीतिक और आर्ट की प्रतियोगिता यहाँ पर आयोजित कराई गई है, तो ये प्रतियोगिता आध्यात्मिक क्रांति के तहत प्रारंभ की गई है। सतिक दर्शन ट्रस्ट ने कदम उठाया है कि बच्चों को अध्यात्म के प्रति प्रेरित किया जाए, जागरूक किया जाए, उनको अध्यात्म के विषय में ये बताया जाए कि जब आप भौतिक शिक्षा ले रहे हैं तो आध्यात्मिक ज्ञान भी कितना आवश्यक है। जब आप आध्यात्मिक ज्ञान भी साथ साथ लेंगे तो आप अपने पूर्ण मस्तिष्क का पूरा प्रयोग कर सकते हैं। कोई जब भी निर्णय लेंगे बच्चे तो वो करेक्ट होगा, तो शारीरिक रूप से भी स्वस्थ होंगे और मानसिक रूप से भी बच्चे स्वस्थ होंगे। तो इसके लिए जैसा कि ये प्रतियोगिता है सतयुग दर्शन संगीत कला केंद्र के माध्यम से विगत 17 वर्षों से चल रही है और इस बार इसका 17वां अंतर जनपदीय हमारा ये कार्यक्रम यहाँ पर आयोजित किया गया। आज इसमें लगभग 20 से 22 स्कूलों ने भाग लिया जलंधर शहर में। तो एक ही बात आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहूँगा प्राचार्यों से, अभिभावकों से, बच्चों से, कि जब भी ऐसी प्रतियोगिताएँ आयोजित हों तो इस प्रतियोगिता में बढ़ चढ़ कर भाग लें, क्योंकि यहाँ से कुछ सीखने को मिल रहा है और ऐसा ज्ञान, ऐसा अद्भुत ज्ञान जिससे न केवल अपने अंदर शांति होगी बल्कि अच्छे समाज का, अच्छे देश का निर्माण ये करेंगे बच्चे। क्योंकि जब आप ऐसे कार्यक्रम से जुड़ते हैं तो हमने एक पुस्तक इनको दी है बच्चों को, मानवीय चेतना के स्वर, जिसमें सभी गीत लिखे हुए मानवता बेस। तो जब ये बच्चे ऐसे गीत गाएंगे तो निश्चित रूप से ये एक अच्छे मानव बनेंगे। गाते गाते इन गीतों को इनकी जुबान पर ये शब्द आ जाएंगे। तो कहते हैं कि जैसा व्यक्ति की जुबान पर जो वाणी होती है वैसा ही उसके मस्तिष्क में वो क्रम चल रहा होगा। तो इस आध्यात्मिक क्रांति के माध्यम से हम लोग समाज को एक संदेश देना चाहते हैं कि इस क्रांति का हिस्सा बने और इस क्रांति का हिस्सा बनकर ऐसे समाज का निर्माण करें जहाँ पर भाईचारा हो, प्रेम हो, एकता हो, सद्भावना हो। तो यही सतयुग दर्शन ट्रस्ट चाहता है कि हम सब मिलकर एकजुट होकर रहें और इस देश को नई ऊंचाइयों पर लेकर जाएं। एक और आवश्यक बात कहना चाहूँगा कि इस प्रतियोगिता का जो सेमीफाइनल राउंड है 28 नवंबर को यहीं इस रेड क्रॉस भवन में आयोजित किया जाएगा। इसके अतिरिक्त 4 दिसंबर को डेविड कॉलेज में भिन्न भिन्न शहरों से जो विद्यार्थियों ने इसमें प्रथम, द्वितीय और तृतीय स्थान लिया है वे सभी विद्यार्थी इस क्लोजिंग सेरेमनी में आएंगे। तो आप सभी उसमें आमंत्रित हैं, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। सिविल अस्पताल अजनाला में सिविल सर्जन अमृतसर डॉक्टर किरणदीप की ओर से औचक निरीक्षण किया गया। इस दौरान उनके द्वारा पूरे अस्पताल में प्रबंधों का जायजा लिया गया, तो वहीं अस्पताल में मरीजों को मिलकर उनकी समस्याओं को उन्होंने सुना और अस्पताल के अंदर वार्ड, लेबोरेटरी, एक्सरे रूम व डिस्पेंसरी की चेकिंग की। इस अवसर पर सिविल सर्जन डॉक्टर किरणदीप ने कहा कि उनके द्वारा सिविल अस्पताल अजनाला की रूटीन चेकिंग की गई है, जिसमें उनके द्वारा अस्पताल का प्रबंध देखने और स्टाफ की हाजिरी चेक की गई। उन्होंने कहा कि चेकिंग में प्रबंध बिल्कुल ठीक पाए गए, लेकिन कुछ कमियां ज़रूर थी जो कि सफाई को लेकर थी, जिसे लेकर अस्पताल प्रशासन को हिदायतें जारी की गई हैं। तो वहीं उनके द्वारा मरीजों को मिलकर उनकी दवाइयां भी चेक की गई कि ये दवाएं बाहर से तो नहीं मंगाई गई, क्योंकि अस्पताल के अंदर मरीजों के लिए दवाओं को पूरा प्रबंध किया गया है। अमृतसर से हलचल के लिए सुनील फोसला की रिपोर्ट। हाँ जी, आज मैं सिविल हॉस्पिटल में डॉक्टर किरणदीप सिविल सर्जन, मैं SDH अजनाला दी चेकिंग की है, रूटीन से चेक किया है ताकि मतलब सारे स्टाफ की हाजिरी है, बाकी सिस्टम देखने लिए रूटीन चेकअप चेकिंग की है। ठीक है, सारा कुछ ठीक काम चल रहा है, कुछ थोड़ी बहुत कमी सफाई वगैरह तो वो बाकी इन्होंने इंस्ट्रक्शन देती हैं। बाकी सानू उपरों ऑर्डर आए थे विंटर प्रिपेयरनेस देखनी सी, इन्हों 15 दिन पहला क्या होया सी कि 15 नवंबर तो विंटर सीजन शुरू हो रहा है, उधर रिगार्डिंग तैयारी करवानी है, तो उधर रिगार्डिंग जिमें कोई शीशे वगैरह टुटे सी वो चेक करने से वो सारा इन्होंने तैयार करवा लिया है, ब्लैंकेट्स वगैरह सब दिन इशू करते हुए हैं, ये सारा कुछ चेक करना सी वो ठीक पाया गया। बस बाकी ठीक नहीं, कमियां पेशियां इदा ए सच नहीं है, सारे काम ठीक चल रहे हैं। कुछ सफाई सी कुछ जगह ते, जिमें किसी पेशेंट नू ब्लैंकेट नहीं सी दिता होया वो इंस्ट्रक्शंस देती हैं, बाकी सारा कुछ ठीक है। पेशेंट्स जिहड़े मरीज दाखिल है उन्हां दी दवाई भी चेक की गई है, ताकि कोई बाहरों दवाई तो नहीं मंगाई हुई, दवाई अंदरों ही दी गई है, क्योंकि साडे कोल काफी स्टॉक हैगा ते सारी दवाई अंदरों दी गई है, कुछ ऐसा कोई कमी पेशी नहीं। डॉक्टर्स दी काफी कमी है हॉस्पिटल दे विच, किस तरीके नाल? नहीं, डॉक्टर्स दी कमी नहीं हैगी, क्योंकि जिन्नियां पोस्टां इन्हां दे डॉक्टर्स दीआं इत्थे हैगीआं वो सारीआं फिल्ड हैं,
ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈਗੀਆਂ। ਬਾਕੀ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਡਾਕਟਰਸ ਦੀ ਰੋਟੇਸ਼ਨ 'ਚ ਡਿਊਟੀਜ਼ ਲੱਗਦੀਆਂ, ਜਿਵੇਂ ਅੱਜ ਵੀ ਇੱਕ ਡਾਕਟਰ ਦੀ ਉਹ ਮਜੀਠੇ ਡੈਪੂਟੇਸ਼ਨ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਜਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ VIP ਡਿਊਟੀਜ਼ ਬੜੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ। ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਮੈਡੀਸਨ ਦੇ ਇੱਕੋ ਹੀ ਡਾਕਟਰ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਅਜਨਾਲੇ ਪੋਸਟਡ ਹੈ, ਉਹ ਮੈਡੀਸਨ ਵਾਲੇ ਡਾਕਟਰ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ 2 ਦਿਨ ਸਿਵਲ ਹੋਸਪਿਟਲ ਵੀ ਡਿਊਟੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਕੋਈ VIP ਆਉਂਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ। ਸਟਾਫ ਮਤਲਬ ਡਾਕਟਰਸ ਦੀ ਓਵਰਆਲ ਸ਼ਾਰਟੇਜ ਹੈ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਜਿੰਨੀਆਂ ਪੋਸਟਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਫਿਲਡ ਹੈ। ਯੂੰ ਤੋਂ ਮਾਂ ਬੰਗਲਾ ਮੁਖੀ ਧਾਮ ਗੁਲਮੋਹਰ ਸਿਟੀ ਨਜ਼ਦੀਕ ਲੰਬਾ ਪਿੰਡ ਚੌਂਕ ਜਲੰਧਰ ਮੇਂ ਹਵਨ ਯੱਗ ਆਯੋਜਨ ਪ੍ਰਤੀਕ ਗੁਰੂਵਾਰ ਕੋ ਹੋਤਾ ਹੀ ਰਹਿਤਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਸ਼ਨੀਵਾਰ 23 ਨਵੰਬਰ ਸ਼ਾਮ ਕਾ ਹਵਨ ਯੱਗ ਕੁਛ ਅਲੱਗ ਹੀ ਹਰਸ਼ੋ ਉਲਾਸ ਲੀਏ ਹੋਈ ਥਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਦਿਨ ਮਹਾਕਾਲ ਭੈਰਵ ਜਯੰਤੀ ਕੇ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਅਵਸਰ ਪਰ ਕੁਛ ਖਾਸ ਮੰਤਰੋਚਾਰਨ ਕੇ ਸਾਥ ਆਹੂਤੀਆਂ ਦੀ ਜਾਣੀ ਥੀ। ਸਰਵਪ੍ਰਥਮ ਬ੍ਰਾਹਮਣੋਂ ਦੁਆਰਾ ਮੁੱਖ ਜਮਾਨੋ ਸੇ ਵਿਧੀਵਤ ਵੈਦਿਕ ਰੀਤੀ ਅਨੁਸਾਰ ਪੰਚੋਪਚਾਰ ਪੂਜਨ, ਸ਼ੋਟਸ਼ੋਪਚਾਰ ਪੂਜਨ, ਨਵਗ੍ਰਹਿ ਪੂਜਨ ਏਵਮ ਕੁੰਭ ਸਥਾਪਿਤ ਕਰ ਹਵਨ ਯੱਗ ਮੇਂ ਆਹੂਤੀਆਂ ਡਲਵਾਈ ਗਈ। ਇਸ ਅਵਸਰ ਪਰ ਸਿੱਧ ਮਾਂ ਬੰਗਲਾ ਮੁਖੀ ਧਾਮ ਕੇ ਪ੍ਰੇਰਕ ਪ੍ਰਵਕਤਾ ਨਵਜੀਤ ਭਾਰਦਵਾਜ ਜੀ ਨੇ ਦਿਵਯ ਹਵਨ ਯੱਗ ਪਰ ਉਪਸਥਿਤ ਪ੍ਰਭੂ ਭਕਤੋਂ ਕੋ ਸ਼ਰਧਾ ਕਾ ਵਾਸਤਵਿਕ ਅਰਥ ਸਮਝਾਤੇ ਹੋਏ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸ਼੍ਰੀਮਦ ਭਾਗਵਤ ਗੀਤਾ ਮੇਂ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਰਧਾ ਗਿਆਨ ਕੀ ਜਨਨੀ ਹੈ, ਸ਼ਰਧਾ ਕੀ ਪੋਖ ਮੇਂ ਹੀ ਗਿਆਨ ਪਲਤਾ ਹੈ। ਵਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਭੀ ਭਕਤਜਨੋਂ ਸੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਵੇ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਸਪਤਾਹੰਤ ਇੱਕ ਵਾਰ ਸਪਰਿਵਾਰ ਮੰਦਿਰ ਜ਼ਰੂਰ ਜਾਏ ਔਰ ਆਪਣੇ ਧਰਮ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੋਂ ਕੋ ਜ਼ਰੂਰ ਅਵਗਤ ਕਰਵਾਏ। ਇਸ ਅਵਸਰ ਪਰ ਸ਼੍ਰੀਕੰਠਚਾ ਜੀ ਸ਼ਵੇਤਾ ਭਾਰਦਵਾਜ, ਸਮੀਰ ਕਪੂਰ, ਮੁਨੀਸ਼ ਸ਼ਰਮਾ, ਬਲਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ, ਵਿਵੇਕ ਸਹਿਗਲ, ਮਨਮੋਹਨ ਭੱਟੀ, ਅਮਰਿੰਦਰ ਕੁਮਾਰ, ਵੀਰੇਂਦਰ ਸਿੰਘ, ਕਮਲ ਨਈਅਰ ਸਹਿਤ ਭਾਰੀ ਸੰਖਿਆ ਮੇਂ ਭਕਤਜਨ ਉਪਸਥਿਤ ਰਹੇ। ਵਹੀਂ ਹਵਨ ਯੱਗ ਉਪਰੰਤ ਵਿਸ਼ਾਲ ਲੰਗਰ ਭੰਡਾਰੇ ਕਾ ਆਯੋਜਨ ਵੀ ਕੀਆ ਗਿਆ। ਜੈਕਾਰਾ ਬਗਲਾ ਮੁਖੀ ਮਾਤਾ ਜੀ ਦਾ ਬੋਲ ਸਾਚੇ ਦਰਬਾਰ ਕੀ ਜੈ। ਜੈ ਮਾਂ ਬਗਲਾ ਮੁਖੀ ਜੀ। ਅੱਜ ਭਗਵਤੀ ਪਿਤੰਬਰਾ ਬਗਲਾ ਮੁਖੀ ਜੀ ਦੀ ਅਸੀਮ ਕਿਰਪਾ ਹੋਈ ਹੈ ਔਰ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਅਲੌਕਿਕ ਪਾਰਲੌਕਿਕ ਹੀ ਕਹਾਂਗੇ ਜੀ, ਅੱਜ ਹਵਨ ਯੱਗ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਸਵਰੂਪ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਅੱਜ ਤਾਂ ਦਿਵਤਾ ਹੀ ਇੰਨੀ ਸੀ ਹਵਨ ਯੱਗ ਦੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਵਖਾਣ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਭਗਵਤੀ ਦੀ ਇੰਨੀ ਕਿਰਪਾ, ਬੜੀ ਦੂਰੋਂ ਦੂਰੋਂ ਆਈ ਸੰਗਤ ਨੇ ਮਹਾਮਾਈ ਦੇ ਚਰਣਾਂ 'ਚ ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਔਰ ਇਸ ਅਲੌਕਿਕ ਮਹਾਂਯੱਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਹੁਤੀਆਂ ਡਾਲ ਕੇ ਆਪਣੇ ਲਈ, ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਲਈ, ਆਪਣੇ ਸਮਾਜ ਲਈ ਜਿਹੜੀ ਕਾਮਨਾ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਭਗਵਤੀ ਦੇ ਚਰਣਾਂ 'ਚ ਇਹੀ ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ ਹੈ, ਜਗਦੰਬਾ ਦਿਆ ਕਰੋ। ਤੁਸੀਂ ਜਗਤ ਜਨਨੀ ਹੈ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੀਆਂ ਮਨਾਂ ਦੀਆਂ ਇੱਛਾਵਾਂ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਭਗਵਤੀ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਦਰਬਾਰ 'ਤੇ ਮੇਲੇ ਲੱਗੇ ਰਹਿਣ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਜਿਸ ਜਿਸ ਭਾਵ ਦੇ ਨਾਲ ਆਇਆ ਮਹਾਮਾਈ ਉਹਦੇ ਆਸਾਂ ਮੁਰਾਦਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰੋ, ਸਰੀਰਕ ਨਿਰੋਗਤਾ ਦਿਓ, ਘਰ ਪਰਿਵਾਰ ਸੁੱਖ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦਿਓ। ਜੋ ਮੰਗ ਹੈ ਠਾਕੁਰ ਆਪਣੇ ਸੇ ਸੋਈ ਸੋਈ ਦੇਵੇ। ਸਾਡੇ ਠਾਕੁਰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਮਾਲਕ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਹੈ। ਇਹ ਜਗਦੰਬਾ ਚਰਾਚਰ ਜਗਤ ਦੇ ਅਧਿਸ਼ਟਾਤਰੀ ਦੇਵੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ। ਇਹ ਜਗਦੰਬਾ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਔਰ ਸਾਨੂੰ, ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਟੀਮ ਹੈ ਮਾਂ ਬਗਲਾ ਮੁਖੀ ਧਾਮ ਦੀ, ਉਹਨੂੰ ਅਤੁਲਿਤ ਬਲ ਦਿਓ। ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅਸੀਂ ਲਗਾਤਾਰ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਰਹੇ ਔਰ ਉਸ ਕੰਮਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਟਾ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਜਿਹੜਾ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਹੈ ਪੂਰੇ ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਮਿਲੇ, ਸਾਰਾ ਦੇਸ਼ ਸਾਡਾ ਉੱਨਤੀ ਕਰੇ, ਸਾਡਾ ਪੰਜਾਬ, ਸਾਡਾ ਸੂਬਾ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਿਨ ਦੁੱਗਣੀ ਰਾਤ ਚੌਗਣੀ ਉੱਨਤੀ ਕਰੇ ਔਰ ਸਾਰੇ ਧਰਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਸੀ ਜਿਹੜਾ ਮੇਲ ਮਿਲਾਪ ਵਧੇ ਔਰ ਜਗਦੰਬਾ ਧਰਮ ਦੀ ਜੈ ਹੋਵੇ, ਅਧਰਮ ਦਾ ਨਾਸ਼ ਹੋਵੇ, ਪ੍ਰਾਣੀਆਂ 'ਚ ਸਦਭਾਵਨਾ ਹੋਵੇ ਔਰ ਵਿਸ਼ਵ ਦਾ ਕਲਿਆਣ ਹੋਵੇ। ਇਸੇ ਧਿਆਏ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਹਵਨ ਯੱਗ 'ਚ ਆਹੁਤੀਆਂ ਡਾਲੀਆਂ, ਸਵੀਕਾਰ ਕਰੋ, ਸਵੀਕਾਰ ਕਰੋ, ਸਵੀਕਾਰ। ਜੈ ਮਾਂ ਬਗਲਾ ਮੁਖੀ ਜੀ। ਬਗਲਾ ਮੁਖੀ ਧਾਮ ਗੁਲਮੋਹਰ ਸਿਟੀ ਲੰਮਾ ਪਿੰਡ ਰੋਡ ਤੇ ਮਹਾਰਾਣੀ ਦੀ ਅਪਾਰ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਹਵਨ ਯੱਗ ਹੋਇਆ। ਉਸ ਹਵਨ ਯੱਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਲੌਕਿਕ ਹਵਨ ਯੱਗ ਹੋਇਆ ਜੀ, ਤ੍ਰਿਵੇਣੀ ਹਵਨ ਯੱਗ, ਜਿਸ 'ਚ ਮਾਂ ਬਗਲਾ ਮੁਖੀ ਜੀ ਦੀ ਅਪਾਰ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਮਾਂ ਬਗਲਾ ਮੁਖੀ ਜੀ ਦਾ, ਸ਼ਨੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦਾ, ਭੈਰੋ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦਾ, ਕਿੰਨੇ ਇਕੱਠੇ ਹਵਨ ਹੋਏ ਹੈ। ਅੱਜ ਦੂਰੋਂ ਦਰਾਡਿਓ, ਸ਼ਾਹਕੋਟ, ਨਕੋਦਰ ਤੋਂ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਤੋਂ, ਕਈ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਸੰਗਤ ਆਈ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆ ਕੇ ਉੱਚੀਆਂ ਪਾ ਕੇ ਮਹਾਰਾਣੀ ਦਾ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਲਿਆ। ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਸਾਰੇ ਸਨਾਤਨੀਆਂ ਨੂੰ, ਹਿੰਦੂਆਂ ਨੂੰ, ਆਪਣੇ ਧਰਮ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਜਾਗਰਤ ਹੋ ਕੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ, ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ,
मंदिर चले आ गए अपने मंदिर के प्रति बच्चों को जागृत कराया करो पता लगे आप सनातनी हाँ सनातन धर्म के नाल जुड़ते हुए मैं फिर बार बार कहांगा अपने बच्चों को मंदिर जरूर लियो अपने परिवारों नूं मंदिर दे नाल जोड़ के अपना धर्म प्रचार वधाओ अपना वध चढ़ के सारिआं नूं मंदिर च लिया करिए मंदिर का आशीर्वाद लिया करिए जय मां बगला मुखी मां बगला मुखी अपार कृपा रखे सारी संगत ते जिन्हां ने आके मां दे दरबार च नतमस्तक होके मत्थे टेक के अपनी अपनी मनोकामना पूरियां होईआं जय मां बगला मुखी जय मां जय कृष्ण ज्वेलर्स के मालिक जय कृष्ण चौहान जिनका गत दिवस आकस्मिक निधन हो गया था उनका अंतिम संस्कार जालंधर के मॉडल टाउन स्थित शमशान घाट में किया गया। इस दौरान उन्हें मुखाग्नि उनके बड़ी बेटी ने दी। इस मौके पर विधायक रमन अरोड़ा व पारिवारिक सदस्यों सहित शहर के व्यापारिक सामाजिक और राजनीतिक वर्ग से जुड़े लोगों ने पहुंचकर स्वर्गीय जय कृष्ण चौहान को नम आंखों से अंतिम विदाई दी। और अब अंत में हलचल की गतिविधियों पर एक नज़र फिर से। अमृतसर के वीरका बाईपास के नज़दीक पुलिस और लुटेरे के बीच हुआ एनकाउंटर गोली लगने से लुटेरा हुआ गंभीर घायल। अमृतसर के वीरका इलाके में एक प्रवासी नौजवान की आत्महत्या पुलिस जांच में जुटी। जालंधर कमिश्नरेट पुलिस ने यातायात उल्लंघन और ई वोटिंग के खिलाफ चलाया विशेष अभियान किए 37 चालान। इसके साथ ही अब तक की गतिविधियां समाप्त होती हैं और ताजा जानकारी के लिए देखते रहिए हलचल।